भाई आ जाते हैं हम लोग अपने निर्धारित समय से भुल्ली होल्ट। अब भाई दिखाते हैं थोड़ा सा आपको भुल्ली होल्ट का थोड़ा सा सीन। ये है हमारा भुल्ली होल्ट स्टेशन। हम लोग प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे बैठे हुए हैं और ये हमारी गाड़ी आ चुकी है आसनसोल मेमो एक्सप्रेस। बहुत देर से इंतज़ार कर रहे थे इस गाड़ी का। तो भाई अपनी गाड़ी निकलती है धीरे धीरे भुल्ली स्टेशन से निकल रही है। ये भाई छोटा सा सीन हम लोग का भुल्ली स्टेशन का। ये है भुल्ली स्टेशन। जैसे ही पार करती है अपनी गाड़ी तो अपनी आ जाती है फुल स्पीड में 58 किलोमीटर प्रति घंटा के। तो अच्छी खासी स्पीड मेंटेन करने के बाद हम लोग फाइनली पहुंच जाते हैं धनबाद स्टेशन। धनबाद स्टेशन के बाद आज अपनी गाड़ी आई होती है भाई प्लेटफॉर्म नंबर 1 पे। आज के ब्लॉग में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।